हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फूडीफाई दी ऑफिशियल में। तो फ्रेंड, जब कभी भी हम लंबे समय के लिए आउट ऑफ स्टेशन जाते हैं तो फ्रिज को पूरी तरह बंद कर देते हैं, और जब वापस आते हैं तो फ्रिज खोलने पे स्मेल आती है, जिसको जितना भी साफ़ कर ले उसमें थोड़ी थोड़ी स्मेल रहती है। इसको दूर करने के लिए एक टिप है। इसके लिए आप एक कटोरी में गुनगुना पानी लें और उस गुनगुने पानी में आधा नींबू निचोड़ के रख दें और साथ में उसमें छिलका भी रहने दें, और उस कटोरी को आप फ्रिज में रख दें। 2-3 घंटे के लिए फ्रिज को बंद कर दीजिएगा, देखिएगा उसकी स्मेल दूर हो जाएगी। ऐसे ही किचन टिप्स और स्वादिष्ट रेसिपी के लिए आप सब्सक्राइब करें फूडीफाई दी ऑफिशियल को।